अभिमन्यु किसी भी ब्यूटी को साथ लेके जा सकता है टू एलिमिनेशन। आई थिंक अदिति मदद कर पाएगी मेरी। आई एम इन अ फिक्स, शी एक्सपेक्ट्स मी टू गो गिव रॉन्ग आंसर्स। अदिति आप आंसर कर सकती हैं? अदिति क्या आपको क्वेश्चन का आंसर पता था, आपने नहीं दिया? वाज़न्ट प्री-प्लान्ड और एनीथिंग। अभिमन्यु प्लीज लीव। वहाँ पे मैंने सबको बताया कि अभिमन्यु घर चला गया है, पहले कोई बिलीव नहीं कर रहा था और सबको मैंने ट्रस्ट था रियली। गो आउटसाइड एंड चेक बिकॉज़ अभिमन्यु प्रेस्ड ऑन एवरी बटन एंड आई हैड टू आंसर। सडनली सुनैना आई पीछे से और उसने मुझे धक्का मार दिया टुवर्ड्स वॉल एंड शी लाइक आई एम सो हैप्पी यू डिड व्हाट आई आस्क्ड यू टू डू। Thought that okay now Abhimanyu is gone, I don't want to fight with Sunaina. For that one minute I thought okay, when she's actually believing in that okay I have actually sent Abhimanyu back deliberately and I have actually listened to these guys. So maine usko bola Sunaina aap apni behan ko samjhao, wo mujhe galat na samjhe, maine wahi kiya jo aap logo ne mujhe bolne ke liye. वो बात पहुंची मुस्कान तक। But your sister is not educated. I said, please, yaar. And how dare she say that? What do you mean I'm not educated? No answer. Now, can you take it? I did not say about you. I was telling her that do you think I'm not educated enough that I don't know about John Lennon? Of course, you asked the answer because you didn't know it. See, I'm not saying that you answered it in the answer. Muskan, okay? You know what? I am just that saying, depends. Listen, I am just saying. No, I did not. I did not. Since put your wallet down. Listen, call Sunaina. Call Sunaina here. No, call Sunaina here. Did I even say her put even put once? My point was this: am I not educated down enough? I said put your wallet down because I can shout. I can shout as much as you can. Okay, and don't test my patience because I can shout more than you. You can just rush off to back to your room where government school you were coming from. Yeah, keep doing that. Kai baar mujhe lagta hai ki Muskan game khel rahi hai, kai baar mujhe lagta hai Sunaina game khel rahi hai, but they both are sisters as I told you that, you know, and dono hi mujhe sach mein logo ka samajh nahi aata. Subah hui, उठने के बाद हम लोग तैयार होकर वापस लाइब्रेरी में आए क्योंकि अभी हमें अपना नया जो स्टडी मटेरियल था वो मिलना है। गुड मॉर्निंग ब्यूटीज एंड गीक्स, वेलकम टू माय बेला बीच गोवा। ये है आपकी लाइब्रेरी। कल रात मुस्कान बच गई और हर्षित थी। अनफॉर्चुनेटली अभिमन्यु घर चले गया। अदिति ने बहुत कोशिश करी पर शी कुडंट होल्ड ऑन टू हिम। ओके सो आज आपको ऑफ कोर्स मैं स्टडी मटेरियल देने वाला हूँ एज आई ऑलवेज डू। सो ब्यूटीज के लिए एक वंडरफुल प्रोजेक्ट है और वो प्रोजेक्ट बहुत ही आसान है, जैसे ओला प्रोजेक्ट था इजी राइट, बट ब्यूटीज आपका प्रोजेक्ट है सिंपल केमिस्ट्री।
understand that frame. कोई तो table डाला हुआ था and it had different colors. And it was written periodic table. The word periodic table मेरे सर के ऊपर से निकल गया. I thought पता नहीं कौन सा table है. It's very simple. आपको देखना है कि कौन से compound मिलते हैं, कैसे explosions create किए जाते हैं. Now, moving on to the geeks. Geeks का project है dancing. हाँ. एकदम पता नहीं. सबसे बड़ा शौक लगा कि डांस करना है. पैर तो स्टिल ही रहते हैं, बॉडी ऊपर की हिल भी जाती है तो पैर वहीं रहते हैं अपनी जगह. डांसिंग फॉर द ऑपोजिट सेक्स. मैं तो बहुत खुश हो गया. मैं कोरियोग्राफर हूँ तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात थी. तो मेरे लिए तो ऐसा हो गया जैसे कि फ्री में चांदी मिल रही हो मुझे, क्योंकि केमिस्ट्री मेरा सब्जेक्ट और डांस में करता हूँ. आपकी ब्यूटीज को डांस करना तो बहुत अच्छी तरह आता है. सो आई वुड लाइक कि सब गीक्स अपनी ब्यूटी से कुछ डांस मूव सीख लें. आप सीख लीजिए अच्छी तरह से और अपने गीक्स को भी सिखाइए ब्यूटीज. क्लास डिसमिस्ड. Yeah. Okay. Yeah. Don't be shy. You have to do it. You have to dance. You have to dance. Okay. Just okay. Leave your shyness. Leave everything. भूल जाओ थोड़े के लिए. चलो. Yeah. Okay. मनीष छोले से सबसे मुझे थोड़ा लगता था कि उनको थोड़ा डांस ज़्यादा नहीं आता है. Yeah. Okay. I couldn't stop laughing. The way he was moving, he was just like, you know, weird and trying to move, and I can't tell you how hilarious it was. Ding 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 ding. मुझे नहीं आता. Slow slow. जंप करना बहुत अच्छा लगता है. ही गोज मैड व्हाइल जंपिंग एंड यू शुड सी द लुक एट हिज फेस. मैंने उनको बोला कि मिरर में देखकर जंप करो. ही गोज कंप्लीटली रेड. यहाँ पे वैसे ही एनर्जी रखनी है. वहाँ पे पेट भी दर्द हो रहा है तो ऐसे ढीले नहीं बढ़ जाना. वो आपका बस ये सुनना, मेरा लास्ट चांस है आज दिखाने का. थोड़ा मैंने एग्रेसिव नेचर भी दिखाया था कि करना पड़ेगा आपको, यू नो इट इज फॉर मी. आई मीन मैं फिर पढ़ने बैठ जाऊंगी दोबारा से. मतलब मनीष भी मैं घर चली जाऊंगी. आपको समझ आ रही है ना. इफ योर पार्टनर ऑल्सो विंस सो इवन यू गेट द इम्यूनिटी. सो आई हैड टू लाइक यू नो आई वॉन्टेड हिम टू परफॉर्म रियली नाइसली. शाम को हमें बोला गया कि हमें पार्टी के लिए रेडी होना है. दैट टू पार्टी इन गोवा. वी आर गोइंग फॉर अ पार्टी. लेट्स एंजॉय. ये गुड इवनिंग गीक. गुड इवनिंग प्रोफेसर. ओके सो आप अभी अंदर जाएंगे और आपको अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट करना होगा. कंप्लीट करने में आपको क्या करना पड़ेगा? आपको ऑब्वियसली लड़कियों का अपने डांस से मनोरंजन करना होगा. और लड़कियां सबसे ज्यादा इम्प्रेस होंगी जब यू स्ट्रिप. क्या अरे सर क्या कह रहे हो आप? आप अभी अंदर जाएंगे जैसे मैं बोला था. वहाँ पे आपको डांस करना है. डांस करते वक्त आपको 3 मिनट मिलेंगे. 3 मिनट के बाद जब मैं बजर को बजाऊंगा आपको एक पीस कपड़ा उतारना पड़ेगा. 15 मिनट में 5 कपड़े उतरेंगे. Oh, shit. हाँ. चार ही पहने बस. अपने चार ही पहने. 6 कपड़े चाहिए अपनी इज्जत बचाने के लिए, वरना आज हम लोग यहाँ पे बिल्कुल नंगे होने वाले थे. और यहाँ पे मार्क्स कैसे मिलेंगे? इट्स अगेन वेरी सिंपल. आपको सिर्फ किसेस को कलेक्ट करना है. ओह, 3. आज तक कभी किसी लड़की से किस नहीं करवाया.
कभी सोचा भी नहीं कि ऐसा कुछ करूंगा। लड़कियों से अगर आपको एक किस मिली तो आपको दो मार्क्स मिलेंगे, पर अंदर लड़के भी हैं। मैंने पहले लड़कों को, सब लड़कों को रोजेस दे दिए हैं और आपको वो रोजेस को कलेक्ट करना है, और रोजेस की कीमत मार्क्स में सिर्फ एक है, पर अ किस इज वर्थ टू। सो बॉयज, हैप्पी स्ट्रिपिंग। काश मैंने 10-12 कपड़े पहने होते अंदर अभी। और ट्रंक्स पहन के आने चाहिए, घर पे पता नहीं चलना चाहिए कि डांस कर रहा है। तो सबसे आखिर में निकालना है, पता आखिर में निकल, ये निकलेगा नहीं, ये निकल जाएगी, ये नहीं निकलेगा। वेरी गुड, लग गई। प्रोजेक्ट हमें करना है तो हम करेंगे, किस भी करना हो। I'm gonna remove it and I'm gonna dance and gonna enjoy, man. Oh my. Oh, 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 oh my God. So everyone had come in such enthusiasm, and you will not expect that from our geek. Oh my God. बीस बैठी हुई थी सारी, एंड प्लस उनके अलावा कुछ फॉरेनर्स भी बैठे हुए थे। वहाँ जाके धक्का लगा कि इन लोगों के सामने कैसे स्ट्रिप करूँगा। वहाँ पे बैठे जो लोग थे वो पहले 3 मिनट में खुशी नहीं हो रहे थे, तो वो बहुत ही तैयार थे कि भाई पहले तो स्ट्रिपिंग करो फिर ही हम देंगे किसे। पहले बजर पे मुझे याद नहीं रहा कि मुझे सॉक्स उतारने हैं, और मैंने पहले बजर पे ही शर्ट उतार दिया, और मैं एकदम घबराया हुआ था, डरा डरा टाइप का था, लाइक सब मुझे ही इडियट ना समझ रहे हो कि मैं ही स्ट्रिप कर रहा हूँ। अदिति ने वो सिखाया था एक ये वाला और एक ये वाला, ये वाला काफी काम भी है। बैकफ्लिप वगैरह जितना भी सोचा है वो कर दूंगा, तो शायद कुछ लोग इम्प्रेस हुए। हमने कहा जिनको इतना सेक्सी डांस दिखाएंगे, इनने कभी देखा नहीं होगा, इनको किस देने पे मजबूर कर देंगे। काफी अच्छा लगा जब मुझे मेरी गालों पे किस हुआ, और एक फिरंग मुझे किस दे रही है, कॉन्फिडेंस आ गया कि कोई यहाँ पे मना नहीं कर रहा। मैं जब तक कपड़े पहने तब तक मेरे को एक भी किस नहीं मिले थे, जब मैंने शर्ट अपनी रिमूव की तब तो मेरे को जाके पहला किस मिला। We all were like, okay, my God, what is happening here? And they started, you know, removing their clothes. Then we got, oh my God, there's gonna be a big sight today. मेरी मॉम क्या सोचेगी यार, मेरे दोस्त क्या सोचेंगे, वो तो हंस हंस के मर जाएंगे। मैंने अपना सेक्सी डांस स्टार्ट करा और इससे किस कलेक्ट करे, थोड़ा बेंड होकर एक ये स्टेप आती है, आई एम जस्ट अ सेक्सी बॉय टॉय, जिसमें आपके एब्स दिखते हैं और थोड़ा मूवमेंट करते हो ना तो बहुत सेक्सी स्टाइल लगती है। एकदम हंसने का या रोने का पता नहीं चल रहा था कि क्या करूं। मुझे अभिषेक ही बहुत क्यूट लगा एक्चुअली, क्योंकि वो इतना क्यूट लगता है, वो ही वाज डांसिंग लाइक अ बियर, जो पूरा भालू होता है ना वैसा डांस कर रहा, इधर फुदक रहा था उधर फुदक रहा था। जब मेरा पार्टनर, उसे रोजेस नहीं मिल रहे थे, तो मैंने सोचा कि व्हाट इफ आई वॉक अराउंड विद माय पार्टनर, तो अगर वहाँ पर कोई लड़के रहेंगे तो आई वाज लाइक यू नो आई डांस फॉर यू, जस्ट गिव यू माय रोज। तो मैं लड़कों को ये बोल रही थी और मेरे पार्टनर्स को ऐसे रोज मिल रहे थे। सुपरमैन का बॉक्सर्स पहना, क्योंकि लड़कियों को ज़्यादातर सुपरमैन पसंद है।
आमिर को देखा टेबल के ऊपर चढ़कर he removed his belt and he was getting ready and what all he was doing oh my god it was so funny मुझे ना कोई किस मिल रहा था ना रोज मिल रहा था पता नहीं क्या उनको पसंद नहीं आ रहा था डांस में रचा I can't believe that Amir did something like that. It was like shocking for me. दूसरा एक कोई उसका आमिर का लगता जुड़वा भाई था. He was bold. He was like, wow. ये last buzzer है इसके बाद आपके body पे कोई कपड़े नहीं होने चाहिए. मेरे को याद है कि अरे मैंने तो अंडरवियर भी कुछ गलत ही पहन लिए. गौरव गुप्ता, I never thought that geeks they have such fantasies and such things underneath. ऐसे धक्का देते हुए मेरे को दीवार पे ले गए, उसके बाद ऐसे लिप्स नीचे करके आके एकदम मेरे वेस्टलैंड पे आके किस किया. बोला कुछ तो आज कहीं गलत ना कर दे. फिर जब वहाँ पे लाइन में खड़े हुए तो हमें एहसास हुआ कि जब मम्मी पापा ये सब देखेंगे तो फिर पीठ पे वो जो मार लगेगी उसके निशान ध्यान में आ रहे थे. So, boys, पहले give a round of applause for this beautiful location in Goa, सुलमै, जहाँ पे आपका ये हुलिया हुआ. Come on, give it up for सुलमै. Boys, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि इतना कुछ करोगे. Playboy. सच में? Message to thrill only. मनीष, आप अभी ऐसे खड़े हैं जैसे कि मेरी इज्जत बचाओ, बचाओ। जितना बचा सकते हैं बचा रहे हैं। So, boys, आपके totals मेरे पास हैं। Are you ready? अभिषेक, हमारा resident winner. आप तो जीते ही रहते हैं ना? आप कहाँ पे आए होंगे? Any idea? Abhishek, you are our. किसी को friend बनाया तो उसको निभा. मैं श्वेता की friend इसलिए थी because she had. Yes. Stand up. Yes. Stand up. Hey, you did not have to. You did not have to. Abhishek, you are our loser. अगला नाम जो मैं कहूंगा वो होगा हमारा विनर. सो आर यू रेडी? द नेक्स्ट नेम आई एम गोना कॉल आउट इज कांग्रेचुलेशंस ध्रुव, यू वन. वेल डन. तो मेरे पास क्या है अब मैं कहां लगाऊंगा? नहीं आओ यहां पे. मैं खुद लगाता हूं. नहीं नहीं मैं लगाता हूं. क्या हुआ? आई आई इट्स जस्ट अ स्मॉल प्रिक, यू विल बी यूज्ड टू इट. लग गया. कांग्रेचुलेशंस ध्रुव, कांग्रेचुलेशंस वसुधा. सो थैंक यू वेरी मच बॉयज एंड गुड नाइट. रात को जब हम लोग वापस आ रहे थे तो मैं, सुनैना और ऐशा एक साथ वी वर इन द कार और हमें बहुत सारी बातें पता चली जो अदिति ने हमारे बारे में बोली थी सुनैना को. व्हाट यू डिड टू मी नाउ आई गॉट टू नो एवरीथिंग. यू चेंज वेरी फास्ट. सब कुछ तेरे लिए गेम है. फ्रेंडशिप कुछ नहीं है. तुझे यहीं जीना है. यहीं पे रह. यही गेम खेल और तू ही जीतेगी और तू ही जीत के जा. ऐशा ने भी मुझे बताया कि अदिति ने तेरे बारे में बोला था कि कैकशा को हम अपने साथ नहीं रखेंगे और वो गेम नहीं खेल सकती. वो हमारे साथ प्लानिंग नहीं कर सकती है. मेरे सामने मैंने सुना उसको बोलते हुए यार. She was my friend. I said that. You yes, did. I said yes, that. You yes, did. I said did. That. I have come here to play the game. लेकिन कैकशा कभी she was not up for playing it. या तो वो बहुत sweet है या she's on some trip. किसी को friend बनाया तो उसको निभा. वो drama नहीं कर रही है. I think उससे भी कुछ ज़्यादा ही कर रही है. उसने कुछ planning कर रखी है.
उसको इस गेम में रहना है चाहे कुछ भी हो जाए। आज ये मिल गई तो मतलब इसकी फ्रेंड हो गई, कल मैं मिल गई तो मेरी फ्रेंड हो गई, परसों श्वेता मिल गई तो उसकी फ्रेंड हो गई, तरसो आरा मिल गई तो उसकी फ्रेंड हो गई। मैं श्वेता की फ्रेंड इसलिए थी बिकॉज़ शी हैड द टू स्टैंड अप टू समबडी। यू नो हाउ टू शाउट, यू नो हाउ टू शाउट, यू नो हाउ टू शाउट, डोंट डू दैट टू मी, शट अप, यू डोंट हैव एनी स्टैंड अप टू एनीवन, आई नो हाउ टू स्लैप, यू आर नॉट द ओनली वन अदिति, एंड केकशा इवन आई कैन डू द सेम थिंग, शट अप, स्लैप मी, स्लैप मी, मुझे लगता है सिर्फ तुझे चिल्लाना आता है, मेरे सामने अगर चिल्लाए ना दूंगी उठा के, स्लैप मी, समझी ना, नहीं तुझे क्या लगता है अदिति बनाना अपना दुनिया के सामने करना है, मेरे सामने मत करना, तुझे क्या लगता है मैं नहीं सुनूंगी, मैं नहीं चिल्ला सकती, मैंने अपने किसी और ने मैंने अपने यू क्राइंग इन फ्रंट ऑफ मी लाइक दैट। बट जब मैंने स्वेयर करने के बाद भी व्हेन शी डिड नॉट लिसन टू मी आई लॉस्ट इट एंड आई वांटेड हर टू लीव। अदिति चिल्लम चिल्ली शुरू कर दी, पता नहीं वो पागल है, वो चिल्लाती रहती है, आई डोंट लाइक मैं पागल हूँ यहाँ पे, अदिति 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 करती रहती हूँ, आई एम मैड ओवर हियर, क्या कुछ बात है कि लेट पीपल से एनीथिंग अबाउट मी। Some third person is coming in Delhi. I know. It's okay. And after that, she will be a good person in my heart always, but I will never be there for her. आज सुबह जब हमें प्रोजेक्ट के लिए लेके गए लोकेशन पे, हमने सबसे पहले वहाँ पर छोटी छोटी चीजें देखी जो हम हमारे नॉर्मल लाइफ में यूज करते हैं। एक पोल था जिसके अंदर बहुत सारी रस्सियाँ थी, तो हम लोग सोचने लगे कि ये क्या है, क्या होगा आज का टास्क। वेरी सिंपल, आपको सिंपली आइडेंटिफाई करना है द मेजर एलिमेंट्स इन द पीरियोडिक टेबल। केमिस्ट्री मैंने कभी पढ़ी थी, ओह माय गॉड, नॉट दैट अगेन। आई वॉज लाइक ओह माई गॉड, ये तो डेली प्रोडक्ट्स है, इन्हें जब हम यूज करते हैं तो मैंने कभी सोचा भी नहीं इसके अंदर कितने एलिमेंट्स है। But of course, there's a little twist, tiny. आपको मैं पेयर करूंगा, मैं अभी आपको बता देता हूँ कि आप सिर्फ चार पेयर होंगे, एक ब्यूटी ये प्रोजेक्ट नहीं करेगी और वो ब्यूटी है वसुधा, और वो क्योंकि आपके गीक ने इतना अच्छा परफॉर्म किया, यू ऑलरेडी हैव इम्यूनिटी। आई वॉज काइंड ऑफ रिलैक्स्ड, बट मैंने ऑलरेडी काफी पढ़ाई कर चुकी थी, इसलिए मैं चाहती थी कि गेम खेलूं। सो यू बी पेयर्ड अप, और उसके बाद एक लंबी रस्सी वेस्ट में बांधी जाएगी, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, एक ही रस्सी, और बीच में अटैच्ड to the pole. वो रस्सी हमें हमारी कमर में लगानी थी। I was tied up with a partner. अगर मैं जाऊंगी उठाने तो she has to wait. And then she can go because we are tied up in the same rope. Little bit of teamwork between the beauties. आपको teamwork से choose करना होगा कि कौन जाके ढूंढेगा the item that has the major element जो finally वहाँ पे जाके अपने shelf के ऊपर रखेंगे। वहाँ पर जो भी प्रोडक्ट्स थे हमें वो खींच के लाने थे और शेल्फ में रख देने थे, और उसके बाद हमें एलिमेंट्स के नाम लिखना था जो वो प्रोडक्ट्स के अंदर थे। तो आपके पास सिर्फ 10 मिनट होंगे to collect as much as you can and write what is the major element in that item. आपको सिर्फ उसका शॉर्ट अब्रीविएटेड फॉर्म लिखना है जो आपको पीरियोडिक टेबल पर मिलता है। इट्स स्टिल अ कॉम्पिटिशन, यू आर नॉट पेयर्ड टुगेदर, आप पेयर्स नहीं है, आप इकट्ठी नहीं जीत सकती, सिर्फ एक ही जीतेगी। सुनैना, आपको मैं पेयर करना चाहता हूँ विद निर्मला। ट्रस्ट मी, सुनैना इज द काइंड ऑफ पर्सन हु इज एक्सट्रीम्स, सो इफ शी हेट्स मी शी इज गोना नेल मी डाउन टू डेथ। अदिति, आपका बॉडी स्ट्रक्चर और केकशा का बॉडी स्ट्रक्चर सिमिलर है, तो मैं यू नो आई डोंट वांट टू गिव अनफेयर एडवांटेज, तो यू विल बी पेयर्ड विद केकशा, क्योंकि उन्होंने लास्ट नाइट हमारी फाइट देखी कैकशा और मेरी, तो उन्होंने सोचा इट वाज बैड फॉर मी बिकॉज अदिति वाज विद मी। मुस्कान, यू कैन पेयर अप विद एनीवन, ओके देन ऐशा, एंड सो द लास्ट पेयर इज एनी एंड, यस करेक्ट, थैंक गॉड आई गॉट एनी, एंड मी एंड एनी आर लाइक रियली गुड फ्रेंड्स, आई वाज रियली हैप्पी। सो Let's get tied up.
On my mark, 10 minutes begins in 5, 4, 3. वक्त ये भी नहीं पता था कि ये रोप एक्चुअली कितनी दूर तक जाता है क्योंकि वो क्वाइट स्टिफ लग रहा था लग भी नहीं रहा था कहीं मूव करेगा स्टार्ट गो पिक एनी एनी कम बैक एनी एनी पिक एनी कम बैक चल जल्दी चल Everyone just blindly started running. Okay, I have to reach out to H2O, SL. Everyone started, you know, having that in head and they were just running berserk. अरे तू एक साथ कैसे जाएगी? जा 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 जल्दी जा जल्दी जा जल्दी जा जल्दी जा go go go. We had a good understanding, me and Aisha. You know, when I had to go, she said, okay, go go go, put it, and then she had to go. Matter of fact, जब उसका rope नहीं पहुंच रहा था वहाँ पे, I was like, ठीक है, मैं उठा के तेरे shelf पे रख देती हूँ. जा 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 जा. जैसे प्रोडक्ट्स दिखाई दे रहे थे मुझे मैं तो थोड़ी थोड़ी देर में ये सोच रही थी कि द नेम्स ऑफ द प्रोडक्ट्स एंड एवरीथिंग मुझे सिर्फ प्रोडक्ट्स दिखाई दे रहे थे आई न्यू द कैंडल्स हैड लेड इन इट आई स्टडीड इट आई न्यू पीबी इज द लेड स्मॉल सिंबल But I have written there 2-3 places L-E. एकदम blackout हो गया था। नहीं वहाँ मैं बहुत blank हो गई थी मैं जो element name है वो भूल चुकी थी और मुझे बहुत सब कुछ mix up हो गया था। मैंने जल्दी जल्दी में sulfur लिखना था और मैं calcium लिख के आ गई। Which was so stupid of me. मैंने एक ग्रीन प्लांट उठाया था वो ग्रीन प्लांट मैंने हाइड्रोजन लिखा था क्योंकि हाइड्रोजन जो होता है वो 80% हमारे एटमॉस्फेयर में 80% होता है हाइड्रोजन तो मुझे ऐसा पता था कि वो प्लांट में तो ज़रूरी होगा हाइड्रोजन तो इसलिए मैंने वो रखा था अदिति भाग रही है अपना रख रही है सामान भाग रही है अपना रख रही है सामान शी इज़ नॉट बॉदर्ड कि मैं हूँ साथ में जैसे कि मैं हूँ ही नहीं वहाँ I can't go there. Help me. No, I can't. I'm stuck. मैं उसको आवाज दे रही हूँ बार बार. She's not listening to me. अदिति, वो बस अपने intentions में भागती रही, उसकी partner कहीं पे भी move नहीं कर पाई. I can't. I don't want to play. What is this, yeah? No. Okay, okay, okay. Let me go out of this. I don't want to play. सच्ची बताऊँ मुझे ना कहकशा ध्यान आई मुझे कोई भी नहीं ध्यान आया उस वक्त. I was fed up. इसको सिर्फ अपने लिए करना है, selfish है, इसको किसी की कोई नहीं पड़ी है। मैंने quit कर दिया। I want to quit. I don't. वसुधा और ध्रुव किसको nominate करना चाहते हैं? अदिति, nomination please. I want to quit. I don't. No team is there. Don't know anything. कहाँ से उठ के आ जाते पता नहीं. हमारा सबका ropes जो है एक दूसरे के साथ entangle होने लग गया. So in the attempt of trying to remove my rope, and in that scenario, I was not able to collect my stuff. I felt like an idiot उस rope में बंद के. And the difficult part was आगे आगे वाली चीजें तो उठा ली थी. अब पीछे वाली चीजें कैसे उठाएं? Just let me. Shakal, come and help me. Wait, don't pull. Wait. कोई भी मूव नहीं कर पा रहा था नाम लिखने के लिए भी मूव नहीं कर पा रहा था That's a mess happened. Five, four, three, two, out. Okay, girls, आपके रिजल्ट्स मेरे पास हैं. केजीन आपने बहुत सारे प्रोडक्ट्स रखे थे पर उसका एलिमेंट आपने लिखा ही नहीं इससे बेटर मैं क्या कर सकते थे मुझे लगा कि शायद 10 मिनट दिए हैं उसमें कलेक्ट करना है और फिर बाद में लिखने का सेपरेट टाइम अच्छा आपने गलत सोचा एनी आप थर्ड प्लेस पे हैं विद 2 पॉइंट्स हमारी रेजिडेंट विनर निर्मला और हमारी रेजिडेंट आर्ग्यूअर कौन जीती और कौन आई सेकंड लेट मी टेल यू
सबको लगा था कि आदिति जीत जाएगी शायद, बट हमें ऐसा नहीं चाहिए था. शी चीटेड, वी ऑल फेल्ट दैट शी चीटेड. निर्मला, आपके पास कितने बैजेस हैं? अदिति, प्लीज लुक एट मी. आपके पास अभी दो ही रहेंगे. You're on the second spot. Aditi, you've won with 5. Congratulations, Aditi. Well done. You've won. जो प्रोजेक्ट में हुआ और उसके बाद हुआ, उसके बाद मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा. This win is my win. वो जीत गई. उसके मार्क्स भी नहीं कटे. This was wrong. अगर ऐसा होना था, अगर मुझे पता चलता कि ऐसा होगा, तो मैं उसको पकड़ के खड़ी रहती. ना मैं खुद जाती, ना मैं उसको जाने देती. मैं इतना जरूर करती. आज जीतने के बाद भी अदिति वॉज अलोन. एवरी वन वॉज अगेंस्ट हर कि वो उसने चीटिंग करी है. कोई उसके साथ नहीं था. वो आज जीत के भी हारी हुई है. आई फील अदिति इज अ चीटर. अभी नॉमिनेशन में पावर भी होगा ना चूज करने का. अदिति, आप अभी किसी को भी नॉमिनेशन के थ्रू एलिमिनेशन के लिए भेज सकती हो. देयर इज अ बिग कंफ्यूजन कि वो किसका नाम लेगी. एट द एंड ऑफ द डे एवरीवन इज अगेंस्ट हर. केकुशा, शायद आपको खुश होना चाहिए, नहीं तो वो आपको ही भेज देगी ना. इट्स ओके, शी कैन डू एनीथिंग. वेल ओके गर्ल, थैंक यू वेरी मच. आपका प्रोजेक्ट यहाँ पे समाप्त होता है. आई विल सी यू इन नॉमिनेशंस. प्लीज लीव. थैंक यू. यहाँ पर अपने आप को बहुत अकेला समझती हूँ. एंड समझती नहीं हूँ, अकेली हूँ. आई मीन यू हैव सम बॉल्स मैन. लाइक एवरीवन इज हियर एंड दे हेट मी एंड यू बीइंग विद मी, यू बीइंग नाइस टू मी. आई मीन एज अ कॉम्प्लीमेंट. यस यू शुड. आई कैन नॉट टॉक टू एवरीबडी. देयर इज अ लेवल ऑफ टॉकिंग एंड आई थिंक अदिति के साथ आई कुड स्पीक एंड शी कुड अंडरस्टैंड मी. आई नोइंग कि सब उसको ही टारगेट कर रहे हैं, अगर मैं उसके साथ रहूँगी तो शायद मुझे भी टारगेट कर ही देंगे. आई न्यू इट. बट जहाँ दिल चाहे वहीं रहना चाहिए. एक ही चीज़ है, नॉमिनेट करना है तो यू शुड डिसाइड किसको करना है एंड टेक दोज अनवांटेड पार्टिकल्स फ्रॉम द ओनली इफ ही वांट्स. नो, आई हैव ऑलवेज हैड टू नेम्स इन माई माइंड, सो उसमें से कोई भी जाता तो आई वॉज हैप्पी. नॉमिनेशन के बारे में कुछ नहीं कह सकता. I wasn't too sure. I thought that maybe I had chances of getting eliminated. Aditi Vasudha ki best friend ho gayi hai abhi, kyunki usko dominate karna bahut acche se aata hai. To ab jo bhi decide hoga ye dono nomination mein, wo Aditi hi karegi. Mujhe 0% chances nominate hone ke. Koi bhi sure nahi hai ki kaun jayega nomination mein. Good evening, boys and girls. Good evening, beauties and geeks. Is it a good evening? क्या ये असलियत में अच्छी इवनिंग है? वसुधा, अरे आप आई नहीं और जीत भी ली. वाओ, तो मैं फिर आपको पूछूंगा, आप मेरे सामने आइए. कम स्टैंड नेक्स्ट टू मी प्लीज. अदिति एंड मनीष, प्लीज जॉइन अस. थैंक यू. हमारे दो विनिंग पेयर्स नॉमिनेट करेंगे. तो पहले मैं पूछने वाला हूँ वसुधा और ध्रुव से. आपका कंबाइंड आंसर चाहिए मुझे जो आपने सोचा है. किसको नॉमिनेट करना चाहते हैं? सुनैना. मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ध्रुव मुझे नॉमिनेट करेगा. मैं अगर इन दोनों को निकालूं तो मैं आसानी से जीत पाऊंगा. वाओ, सुनैना अभिषेक, पिछली बार आप नंबर वन स्पॉट पे नॉमिनेशन दे रहे हैं, इस बार डाउन इन द डंप, एलिमिनेशन फॉर यू. आई एम थ्रेट टू एवरीवन एक्चुअली. मुझे एलिमिनेशन में जाने का डर तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि जब जब मैं इम्यून नहीं होंगी तब तब मेरा नाम लिया जाएगा. अदिति, हाय, नॉमिनेशन प्लीज. It's Muskan and Harshit. Sunaina and Muskan share a close relationship and bonding. इसलिए I want to break that between them. क्या उसने मेरा नाम क्यों ले लिया? क्योंकि मैं imagine भी कर सकता कि अदिति मेरी अच्छी friend थी. As we were all four friends together, so we had thought about it. कि अगर मैं सुनैना का लूँगी तो आप मुस्कान का ले लेंगे. दोनों की दोनों friends power में थी तो उनको लगा सुनैना और मुस्कान का bond तोड़ना, दोनों में से कोई एक तो जाएगा for sure. बॉन्ड टूटेगा, दैट वाज देयर स्ट्रेटजी. मुस्कान, हर्षित, अभिषेक और सुनैना, आप जाएंगे एलिमिनेशन के लिए. और आप याद रखना कि ये
गुड इवनिंग किसी के लिए इतनी गुड नहीं होगी और किसी का चांस 10 लाख जीतने का ख़त्म हो जाएगा. Guys, you can go back. Thank you very much. Muskan, Harshit, Abhishek, and Sunan. So guys, I will see you in eliminations. Baki, go to sleep. Class dismissed. Jis couple ko main abhi awaaz dene wala hoon, main chahta hoon ki wo ye jagah chhod ke chale jaye. Geeks, welcome beauties to the elimination test. So, someone's going home. कोई घर जा रहा है. मुझे लगता है कि आप दोनों couples यहाँ पे पहली बार नहीं आ रहे. क्या ऐसा है? Oh yes, सब कुछ पता होगा. फिर आपको ये नहीं पता कि आखिर कौन जाएगा? ये तो आपको नहीं पता ना? कुछ भी पता नहीं था. बहुत सारी tensions थी. क्या होगा? कि मैं वापस आऊँगा या कोई लड़की ही जाने वाली है. उस टाइम ऐसा लग रहा था कि जैसे कि एक तरफ वो और एक तरफ खाई है. क्या एक ब्यूटी जा रही है घर या फिर एक गीक? आपको क्या लगता है हर्षित? आई होप वन ब्यूटी ही जाएगी. ऐसा क्यों लग रहा है आपको? पहले एपिसोड में गीक गया, फिर ब्यूटी गई, फिर गीक गया, तो हमें यही लग रहा था कि आज फिर ब्यूटी जाएगी. मैं क्वेश्चंस पूछूंगा बॉयज को और हमारी ब्यूटीज जाएंगे बजर रूम में. So, beauties, जाइए बजर रूम में. इस बार क्या होगा? Of course, हमारे सब questions based हैं आज के projects पर. Now, जैसे आपको पहले पता होगा कि हमारे 6 questions हैं. 2 हैं easy, 2 हैं medium and 2 हैं hard. आपको points मिलेंगे 1 easy के लिए, 2 medium के लिए और 3 for the hard ones. और माइनस भी मिलेंगे अगर आपने गलत सवाल का जवाब दिया. आर यू रेडी? आपके इजी क्वेश्चंस 1 पॉइंट के लिए. ब्यूटीज बी रेडी विद योर बजर्स. ओके, हियर वी गो. इस लैटिन अमेरिकन डांस फॉर्म का नाम एक खाने की डिप से भी मिलता है. इसका नाम क्या है? हर्षद. टैंगो. टैंगो. टैंगो कोई डिप होता है? मूविंग ऑन, क्वेश्चन 2. ये गाना सुनिए. फिल्म डिस्को डांसर का ये गाना था. इस गाने में कौन सा हीरो था? अरे वाह, तुम्हें इसका आंसर पता था. और ये बात मुस्कान को भी पता थी कि आंसर हर चीज जानता है. फिर उसने बजर नहीं दबाया. बताइए. मिथुन चक्रवर्ती. अरे वाह, ये था आपका इजी सेक्शन. अभी हम आगे बढ़ते हैं द मीडियम सेक्शन. फॉर 2 पॉइंट्स आपका पहला क्वेश्चन इन मीडियम इज, इंडिया का नेशनल डांस का नाम क्या है? बताइए. भरतनाट्यम. अरे वाह, इतना बुरा लग रहा था कि यार मैं क्या करूं यार, मुझे बोलना है, आंसर देना है मुझे. मैं सब जानता हूँ इस बारे में. मैं उस टाइम बहुत रियली अपसेट हो गया था कि यार मैं आंसर नहीं दे पा रहा. मूविंग ऑन, मीडियम सेक्शन का सेकंड क्वेश्चन. माइकल जैक्सन का फेमस बैकस्लाइड डांस स्टेप का नाम क्या है? मूनवॉक. वेल डन. अभी हम मूव ऑन करते हैं डिफिकल्ट सेक्शन पर. अभी बहुत मुश्किल क्वेश्चंस आने वाले हैं और सिर्फ 2 हैं. अभी ब्यूटीज ध्यान से देखो. इस डांस स्टेप का नाम क्या है? अभिषेक बताइए. चा चा चा. वेल डन, कांग्रेचुलेशंस. अगर आपको डांस टिप्स चाहिए तो आपको देखना चाहिए VD3, दिल दोस्ती डांस. एंड दैट्स कमिंग ऑन द 11th ऑफ अप्रैल, 7 PM, मंडे टू थर्सडे, ओनली ऑन चैनल V. ओके, मूविंग ऑन. डिफिकल्ट 3 मार्क्स के लिए, कोरियोग्राफी का स्पेलिंग क्या है?
आपको पता है? CORUGRAPHER गलत। अब आपकी ब्यूटीज को हम वापस बुलाएंगे। ब्यूटीज कम इन। मेरे पास आपके लिए एक न्यूज है। अभी मेरे पास 6 और क्वेश्चंस हैं। अभी ब्यूटीज क्वेश्चन आंसर करेंगी और गीक्स बजर रूम में बजर प्रेस करेंगे। आज यहाँ से एक पूरा पैर जाएगा। उन्होंने एकदम एक ट्विस्ट डाल दिया, तब मेरी रियली टेंशन बहुत बढ़ गई, मेरे आंसू आने लगे थे। बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि हम लोगों में से किसी ने सोचा ही नहीं था कोई एक कपल घर जाएगा। बॉयज जाइए, इट्स योर टर्न टू बज इन द गर्ल्स। बजर रूम आपका इंतजार कर रहा है। आपको रूल्स तो पता है। रेडी, सो लेट्स स्टार्ट। इजी क्वेश्चन फॉर 1 मार्क। सोलर सिस्टम का फर्स्ट प्लैनेट कौन सा है? पतंजलि सुने ना? मार्स। गलत। मूविंग ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन। इजी अगेन, 1 मार्क। आपके नेल्स में अगर सफेद दाग है तो आप किस डिफिशिएंसी से सफर कर रही हैं? कैन आई हैव द आंसर प्लीज? कैल्शियम। वेल डन। एंड मीडियम, फर्स्ट क्वेश्चन, 2 मार्क्स। जब दो एलिमेंट्स एक दूसरे से जुड़ते हैं तो उनके बीच में क्या फॉर्म होता है? इट इज ऑल्सो द नेम ऑफ अ फेमस स्पाई मूवी कैरेक्टर। आपकी बत्ती जली, प्लीज कैन यू आंसर इट? बन। करेक्ट, वेल डन। मीडियम, सेकंड क्वेश्चन, अगेन फॉर 2 पॉइंट। अगर क्लोरीन Cl है तो फ्लोरीन क्या है? बताइए। आई डोंट नो। ओके, एफ। डिफिकल्ट, 3 मार्क्स। फर्स्ट क्वेश्चन इज, ये कार्बन का एलोट्रोपिक फॉर्म लड़कियों का बेस्ट फ्रेंड भी है, ये क्या है? प्लीज कैन यू आंसर इट? डायमंड। करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, O3 क्या है? मुझे और अभिषेक दोनों को पता था कि आंसर, मुस्कान और सुनैना को नहीं पता, तो हम दोनों ने बजर ही नहीं दबाया। ठीक है, कोई बात नहीं। लेट्स कॉल द गीक्स बैक। आपके रिजल्ट्स मेरे हाथ में हैं। एक पैर के पास है सिर्फ 1 मार्क और एक पैर के पास है 6। जिस कपल को मैं अभी आवाज देने वाला हूं, मैं चाहता हूं कि वो ये जगह छोड़ के चले जाएं। अभिषेक और सुनैना, अनफॉर्चुनेटली आपको यहीं ही रहना पड़ेगा क्योंकि मुस्कान और हर्षित घर जा रहे हैं। वेल डन टिल नाउ, प्लीज लीव। अभिषेक और सुनैना, आप दोनों जाते जाते बच के, थैंक यू वेरी मच, गुड नाइट। हम यहाँ से शो छोड़ के नहीं जा रहे हैं, हम लोग यहाँ से गेन करके जा रहे हैं, कुछ खो के नहीं जा रहे हैं। आई थिंक इस शो में जितना हमने एक दूसरे के बारे में सीखा है, आई हैव लर्नड अ लॉट फ्रॉम देम। इट इज एन एक्सपेरिमेंट, a social experiment, and that's what we're doing here. We didn't come here to make friends and form bonds. We came to play a game. My next object target will be Sunena only. Okay, I don't want it. I stand here when 10 people are against me and they say pathetic things about me. I still stand here. I want to leave now, right now. I don't want to play. I was
going home.